देश के अधिकांश हिस्सों में मानसून ने एक बार फिर से तेजी पकड़ते हुए अपना रौद्र रूप दिखाना शुरू कर दिया है। मौसम विभाग ने आज यानी उत्तर प्रदेश, बिहार, दिल्ली, राजस्थान, मध्य प्रदेश समेत कई राज्यों के लिए बारिश और तेज हवाओं का अलर्ट जारी कर दिया है। कई इलाकों में आंधी के दौरान हवा की रफ्तार 60 किलोमीटर प्रति घंटे तक पहुंच सकती है। ऐसे में लोगों को मौसम बिगड़ने पर घर से बाहर निकलने से बचने की सलाह दी गई है। देखिए, देश के कई हिस्सों में बारिश आफत बनी हुई है। कुछ तस्वीरें आपको दिखाने जा रहे हैं जहां दिल्ली से लेकर उत्तराखंड में बारिश मुसीबत बनी हुई है। कहीं जलभराव है तो नदियां का जलस्तर भी कहीं कहीं बढ़ चुका है। ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। तस्वीरें आप देख पा रहे होंगे, अलग अलग राज्यों की है। दिल्ली, हरियाणा, उत्तर प्रदेश की है। इधर मध्य प्रदेश में भी मौसम ने एक बार फिर करवट ली है। प्रदेश के कई जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। पन्ना, सतना और रीवा में तेज बारिश के आसार हैं। वहीं अगले 24 घंटे में कुछ इलाकों में 4 इंच तक बारिश हो सकती है। प्रदेश के 52 जिलों में बारिश का अनुमान जताया गया है। हालांकि अब तक मध्य प्रदेश में सामान्य से करीब 20% कम बारिश दर्ज हुई है। वहीं दतिया में बारिश ने परेशानी बढ़ा दी है और निचले इलाकों में जलभराव की स्थिति भी बन रही है। ये मध्य प्रदेश की जानकारी आपको दे रहा है। राजधानी भोपाल में भी आज सुबह से बारिश का दौर देखा जा रहा है। तो वहीं छत्तीसगढ़ में मौसम का मिजाज फिर से बदलने वाला है। बात छत्तीसगढ़ की भी कर लेते हैं। रायपुर समेत कई जिलों में अगले 2 दिनों तक बारिश और आंधी का अलर्ट जारी किया गया है। बिलासपुर, मुंगेली समेत कई जिलों में तेज बारिश के आसार हैं। मौसम विभाग के मुताबिक इन इलाकों में 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चल सकती हैं। तो वहीं राजधानी रायपुर में भी तेज हवाओं के साथ हल्की बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। छत्तीसगढ़ में अगले 2 दिन भारी बारिश का अलर्ट है। आंधी, बारिश, तूफान सब कुछ रह सकता है और यही वजह है कि मौसम विभाग ने भी जनता से अपील की है कि सतर्क हो जाए। बहुत ज्यादा जरूरी ना हो तो घर से बाहर ना निकले और आपके अगर कुछ भी प्लान्स हैं तो आप उनको पोस्टपोन कर दीजिए, क्योंकि अच्छी खासी बारिश अभी कई क्षेत्रों में देखी जानी है और यही वजह है कि लगातार लोगों को भी अपने जीवन यापन में मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। अब बात शहडोल की भी करते हैं। शहडोल में बारिश के बाद पोंडा नाला एक बार फिर से उफान पर है। नाले में पानी बढ़ने से रास्ता जलमग्न हो गया है और लोग जान जोखिम में डालकर पानी के बीच से गुजर रहे हैं। हालात ऐसे हैं कि स्कूल बसेस भी नाले के पानी से निकल रही हैं। तेज होने पर कई गांवों और दूसरे राज्यों की ओर जाने वाले रास्तों का संपर्क भी प्रभावित हो जाता है। पिछले साल भी यहां तेज बहाव में कार डूबने से एक व्यक्ति की मौत हो गई थी। अब रेलवे ने इस समस्या के स्थायी समाधान के लिए पोंडा नाला ब्रिज बनाने की मंजूरी दी है और मानसून के बाद निर्माण शुरू होने की बात कही गई है। पोंडा नाला का ब्रिज का काम चल ही रहा है, निरंतर चल रहा है। मॉनसून की वजह से अभी थोड़ा काम धीमा हो चुका है। जैसे ही मॉनसून खत्म होगा उसको सबसे पहली प्रायोरिटी में कराया जाए।